अस्सलाम वालेकुम, मैं सफदर खैसर कौशल न्यूज से। आज कल्याणगिरी में अजीजिया एजुकेशनल ट्रस्ट के जरिए तमाम जो स्कूल चल रही है वहां पे मैं आया हुआ हूं। यहां पे एक साइंस एग्जीबिशन है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पे मासूम बच्चे हैं। इनके इन बच्चों के साथ साथ SSLC यानी दसवीं जमात के जो बच्चे हैं मुख्तलिफ किस्म के, चाहे वो साइंस का मैदान हो या दीगर शोबे जाते हों, यहाँ पे बेहतरीन मॉडल्स पेश किए गए हैं। इन बच्चों की कोशिशें आपको साफ जाहिर हो रही हैं कि यकीनन इन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की है। मैं इन तमाम बच्चों से मिलकर इनसे इनके मॉडल्स के बारे में बात करूंगा, ताकि आपको मालूम हो कि इस स्कूल की जो टीचर्स की जो मेहनत है, बच्चों को कोई भी निखारने में टीचर्स का एक बड़ा अहम रोल रहता है। यहाँ के टीचर्स ने जिस किस्म से मेहनत की है वो बच्चों की जबानी आपको सुनाया जाएगा। अजीजिया एजुकेशन ट्रस्ट में जो भी है, जो भी स्टूडेंट जो भी मॉडल्स बनाए हैं, उन तमाम की तफसीलात आपको पेश की जाएगी। कौशल न्यूज की इस न्यूज के साथ सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। Because in solar system only one earth is there that exists of life, water and everything. So our earth is the main and third planet. Next is the Venus, Mercury is the red planet. It has the red sand. Mercury is the red planet. It has the red sand and it is near to the sun also. This fourth planet is known as the inner planet. Next it comes the outer planet. Outer planet is nothing but the largest planet which are far from the sun and does not go heat to them. It can't reach because it is so far. Jupiter. Jupiter is also known as the largest planet in the solar system because it is so huge that Earth, we have to join thousands of Earth to make it. So this is known as Jupiter. In solar system, it is the only largest planet, first largest planet. The second largest planet is the Saturn. Why it is called Saturn, the second largest planet? Because after Jupiter, it is the second largest planet in the solar system. It has so many rings which surrounds it. Next, it comes the Uranus. Uranus is nothing but it has blue-green disks that make it attractive in the whole solar system. That it is blue color and it is most attractive to them. Next, it comes the last planet, Neptune. Neptune is known as the coldest planet because it has nothing of heat and it is so cold that fish also is nothing in there. Stars is nothing but a rock. It is like a sun only, but the sun is the biggest star because it is biggest in size and it also burns the heat. Which standard you are? 9th standard. Tell me about your school. My school. Yeah. I am Sidriya Khanum from 9th standard. I am studying in EET English School. Can you elaborate EET? EET. Yeah. Azizia Educational Trust. Okay. If I want to know the about your school and all, how you express? Our school is the best because our Hazrat principal, secretary sir, he is so good that he always attract us to education and we all respect him because he have given us a best school. In future, what do you want to be? I want to be a space. You want to be a scientist? Kalpana Chawla. Say. Future doctor, they are all scientist doctors. If their parents see this one, they are definitely very happy, sir. Yes. So everyone has to know about the air pollution. Huh? Thank you. Okay, tell me your name. My name is Sharon.
Okay, what's the topic? Okay, can you elaborate this? It pumps blood through a network of territories and veins. Blood carries such as carbon dioxide to the lungs. Thank you. Great 10. This is, the heart has four chambers. The two upper chamber has called atrium. The two lower chamber has called ventricle. Great flow from the heart to lungs and back to the heart. Right atrium, right ventricle. Left atrium, left ventricle. Okay. Myself Sada Singh. I'm from Great 10. My topic is human brain. This is human brain. This spinal cord and this cerebellum and this midbrain. Four brain. What is four brain? Four brain is thinking of part, thinking part of the body. And here, yes sir, body, this is midbrain that we hearing, sleep and temperature. When we become fever, first only that midbrain. Thank you. Myself Usna, I'm from Great 10. Okay. This is heart, the muscular organ which is slightly towards the thoracic region. The heart is the main pumping part organ of human body. Thank you. Afternoon. Myself Zahra. I'm in 10th standard. I'm from AT High School. My topic is reception. This is a cockroach. Cockroach digestive system. It starts from a mouth and it's end to anus. It is a food pipe where it's eat and it's went from here to anus. The nervous system is below the digestive system. Now here it is. Stomatal pore. I have pore here in a microscope. We can see that when it's closed the stomata, it's released the water. When it's okay. Like how in human beings take respiration, in plant also the plants also take respire through the stomata. When stomata is open, it absorbs the water. When it's closed, it releases the water. Through this the plant take breath. Assalamu alaikum. Sir, aapka naam bataiye. आपके बच्चे यहाँ पे तालीम है? कौन सी क्लास में पढ़े? सेवन स्टैंडर्ड सैयद उमर जी, नाइन स्टैंडर्ड सैयद आयशा जी, टेन स्टैंडर्ड सैयद सुमैया। अच्छा, इस स्कूल के बारे में क्या कहेंगे आप? स्कूल तो माशाल्लाह बहुत अच्छी है, यहाँ का बहुत अच्छा कंडीशन है, रूल्स रेगुलेशन बहुत अच्छा, बाकी सफाई और तालीम से लेकर कंडीशन से टीचर्स से वहाँ के प्रिंसिपल सबसे पहले प्रिंसिपल हैं जो एग्जाम जो संभाल है वही माशाल्लाह बेहतर से बेहतर है। बहुत खुशी होती है हमारा और इत्मीनान भी है कि हमारे बच्चे यहाँ पढ़े। आप कहाँ से हैं? कल्याणगिरी में। दीगर जो लोग अपने बच्चों को दाखिला दिलाना चाहते हैं तो उनको क्या, आपका मैसेज क्या है? आतरा तो मैसेज भी है कि आप अपने बच्चों को यहाँ इत्मीनान के साथ और पूरा होप के साथ यहाँ दाखिला दिला सकती है। कहीं को तो बहुत अच्छा है, यहाँ का टीचर्स की मेहनत और उनकी दिलचस्पी और नौजवानता हमारे बच्चों के पीछे जो मेहनत कर दी वो सब हमें देख रही माशाल्लाह अच्छे से अच्छा पढ़ रही और घर में भी यहाँ से जो सिख प्ले कर रही उन्होंने और घर में भी उनका बहुत अच्छा पढ़ता हूँ। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। मैडम, आज एक साइंस एग्जीबिशन है, आप स्कूल के बारे में क्या बोलते हैं? हमें तो बच्चों को हमें अब भी यहाँ इम्प्रूव चुनी थी, जब से हमें जमा रही तो माशाल्लाह एजुकेशन भी अच्छे है, बच्चे भी अच्छा इम्प्रूव है, हमें आइंदा भी हैं उनको। अच्छा, क्लास में पढ़ रहे हैं आप? हमारे बच्चे एक नाइन्थ स्टैंडर्ड, एक सेवेंथ, एक थर्ड। अच्छा, तीन बच्चे पढ़ रही। अब आइंदा भी बच्चे को हमें हैंजो मतलब ये तालीम वगैरह अच्छी है, तालीम वगैरह सब एक्टिवेट सब अच्छे हैं बच्चे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। माशाल्लाह यहाँ का तालीम बहुत अच्छा है, सब बच्चे इम्प्रूव हो रही माशाल्लाह, सब अच्छा है स्कूल में। क्या भी प्रॉब्लम है जो हो रही आज है? हाँ, उसे आप देखो क्या फील कर रहे हैं आप? माशाल्लाह बहुत अच्छा बने जी। तो आपके बच्चे कौन सी क्लास में पढ़ रहे हैं? एक बच्ची नाइन सेवन, एक नाइन्थ, एक टेन। अरे सैटिस्फाइड? हाँ जी। बेटा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मैंने यहाँ की स्कूल से बहुत खुशी है, हमें हमारा बच्चा बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छा इम्प्रूव होता है बच्चा, हमें नेक्स्ट ईयर टेंथ तक भी यहाँ से इम्प्रूव करना का हमारे बच्चे को ही, आगे भी स्कूल यहाँ इम्प्रूव करे तो सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर तक भी हमारे बच्चों को यहाँ ज्वाइन करना था। हमारी बच्ची अच्छा से अच्छा पढ़ रही है, इम्प्रूव होको है, एल के जी थी सो एल के जी से अब दूसरी आको है, दूसरे क्लास को आको है। हाँ अच्छी है, अब और हमारे दूसरे बच्चे को भी जमाना करको ही, जरा कोशिश करको, देखेंगे इंशाल्लाह।
अल्लाह की। वालेकुम सलाम। यहाँ पे साइंस एग्जीबिशन मुरक्कब है जी जी। यहाँ पे मुख्तलिफ चाहे वो साइंस ही में नाम हो या जी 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 के शोबे जाते तमाम बच्चे अपने आप में कहीं डॉक्टर नजर आ रहा है तो कहीं साइंस वाले जी जी। यहाँ की कारकर्दगी साफ नजर आ रही है जी जी जी। असदुल्लाह की मेहनत और आपके रहनुमाई, आप क्या कहना चाहेंगे सर? देखिए क्वालिटी एजुकेशन तो प्रायोरिटी रहती है हमेशा, कि हमारे जो टीचर्स हैं, हमारे जो असातजा हैं, तो उनकी उन पर यही फोकस किया जाता है और वो इसी पर करते हैं कि जो हम पढ़ा रहे हैं प्रैक्टिकली बच्चों को हम समझा सकें इसको। वो साइंस के टीचर्स हो या आर्ट के टीचर्स हो, अब जैसे आपने देखा होगा मुख्तलिफ किस्म की साइंस से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपने देखी हैं और आर्ट से मुतालिक भी बहुत सारी चीज़ें देखी हैं आपने, वेल्ड और वो तो फॉरेस्ट वगैरह और दीगर चीज़ें वगैरह, ये सब हमारे टीचर जो है प्रैक्टिकली उनको बताते हैं ताकि उनका फ्यूचर में जब वो आगे तालीम हायर एजुकेशन में जाए तो उनके लिए ये उम्मीद मददगार हो। और ये अगर हम थ्योरी पढ़ाते रहें और प्रैक्टिकल की तरफ तवज्जो नहीं देंगे तो बच्चों का जो है आगे जो फ्यूचर है वो थोड़ा उनका वीक हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। इस वजह से हमारा पूरा स्टाफ जो है इसके लिए पूरी मेहनत करता है और हम ये चाहते हैं कि जो हमारे यहाँ से बच्चे निकलें बहुत कामयाब हो करके निकलें, चाहे वो साइंस के मैदान में हो, चाहे वो आर्ट के मैदान में हो, चाहे वो हिस्ट्री के मैदान में हो और चाहे वो लैंग्वेज के मैदान में हो और चाहे वो दीनियात के मैदान में हो, हर मैदान में हमारा बच्चा जो है वो अच्छी कारकर्दगी के साथ मुजाहरा करे और जब बाहर निकले तो वो अच्छा अपना फ्यूचर, अपना ब्राइट फ्यूचर देखे। वो मेरी यही ख्वाहिश है, हमारे स्टाफ की, हमारे मैनेजमेंट की यही ख्वाहिश है कि क्वालिटी एजुकेशन देना और डिसिप्लिन के तहत होना और नीट एंड क्लीन होना, तो ये सारी चीज़ों पर हम लोग ज़्यादा फोकस करते हैं। शुरुआत 2012 में हुई थी, एलकेजी यूकेजी से हमने शुरू किया था। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है एसएलसी का जो हमारा फर्स्ट बैच है, इस साल एसएलसी हमारा फर्स्ट बैच है तो करीब 10 साल हो गए जी। हाँ दिख रहा है, अल्लाह की इजाज़त से उम्मीद है कि वो बेहतर से बेहतर हमारे कौम के बच्चों का जो है फ्यूचर इसमें बेहतर होगा, मुस्तकबिल अच्छा होगा। इसी सोच और कोशिश के साथ हम कोशिश कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं ताकि अल्लाह ताला हमारे बच्चों को, कौम के बच्चों की जो है जिंदगियों को बेहतर फरमाए। मौजूदा वक्त में जिसकी जरूरत है उस पर हम फोकस कर रहे हैं, वो साथ साथ में हमने दीनियात को भी इंक्लूड किया है ताकि इससे भी बेखबर ना रहें और दुनिया की तालीम से भरपूर वारास्ता होकर के वो कौम की और दुनिया की और अपने मुल्क की रहनुमाई कर सकें, बस इसी के लिए हम कोशिश कर रहे हैं। सर, जिस मजहब से हम ताल्लुक रखते हैं जी जी जी, उस मजहब पर कुरान करीम की पहली आयत इकरा से शुरू जी जी जी। आप तो अल्हम्दुलिल्लाह जी माकरम, आप बेहतर जानते हैं दीन के बारे में जी। सर, सिर्फ तालीम को लेकर आपका क्या मैसेज है? देखिए ऐसा है, तालीम एक रोशनी है और उसके बगैर जिंदगी तारीख है, तो इल्म के बगैर जो है वो जिंदगी तारीकी में चली जाती है। इसलिए कुरान ने जब अल्लाह के रसूल पर सबसे पहले वही नाजिल हुई, इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, तो इस पैगाम रब का सबसे पहला यही है कि हर पैगाम से पहले उसने पढ़ने का हुक्म दिया, इल्म हासिल करने का हुक्म दिया। इसलिए हमारी कौम को इस मामले में सबसे आगे रहना चाहिए। जो कौमें इल्म के मैदान में अब आगे रही हैं और अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा किया, वही कौम जिंदा रही है और वही कौम तारीखों में उनका नाम रहा है, और जो कौम तालीम से पीछे हट गई उसकी तारीख खत्म हो गई, उसका वजूद खत्म हो गया। इसलिए इस्लाम ने पहले हुक्म दिया है, मेरे आका ने फरमाया कि अगर इल्म हासिल करने के लिए तुमको चीन तक भी सफर करना पड़े तो तुम सफर करो, और तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिमो व मुस्लिमतुन, फरमाया हदीस रसूलुल्लाह है कि हर मर्द औरत पर इल्म हासिल करना फर्ज है। तो फर्ज जो है सबसे पहला फर्ज अगर दीन में आया है तो इल्म हासिल करने का आया है, जो सबसे पहले करा है, तो इसी पर हम कोशिश कर रहे हैं। दीनियात के मामलात हो चाहे मॉडर्न तालीम के मामले, हम इन तमाम चीज़ों को इंक्लूड करके बच्चों को एक बेहतर शहरी हम बनाना चाहते हैं, बेहतरीन इंसान बनाना चाहते हैं ताकि अपने खानदान की, अपने कौम की और अपने मुल्क की सही तौर पर रहनुमाई कर सकें। जी कल यहाँ पे एक नौजवान बच्चे से जी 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 जी, कल असमें एक प्रोग्राम यहाँ हुआ था और बहुत अजीम शान प्रोग्राम हुआ था, उसमें 13 रजब को मौलाए कायनात सईद नाली करमल्लाह ताला वजूल करीम की विलादत मुबारक, उसी निस्बत से यहाँ पर हमने प्रोग्राम किया था और ख्वाजे पाक अताए रसूल गरीब नमाज की छठी शरीफ से मुतालिक और मौदी से आजम की ओर से मुतालिक, तो एक तकरीब थी जिसमें इन अकाबिर के सीरत मुबारक बयान किया गया
और उनकी खिदमात को बयान किया गया, उनके जुहद और तकवा को बयान किया गया, ताकि हमारी कौम को यह मालूम हो हमारे अकाबरीन ने कितनी मेहनतें की हैं और जिसकी वजह से आज हम यहाँ पर मौजूद हैं। तो उस चीज़ को लोगों को बावर कराना, बताना, और उसी के बेहतरीन एक तकरीब रही है। काफ़ी सैकड़ों के लोग तादाद में थे और उसके बाद ज़ियाफ़त आम का अहतमाम था। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह में हमारा जो मिशन है वो 21 तारीख को बेर के मकान, महबूबिया बेर के मकान में हम जो है वो मौलाए कायनात के नाम की मजलिस करते हैं और उसमें तसव्वुफ पर, इस्लाह माशरा पर, इस्लाह तामीरी जिंदगी पर गुफ्तगू होती है और उसके बाद जो हमारे सूफिया का असकार का तरीका है वो असकार हम कराते हैं, उसके बाद ज़ियाफ़त होती है, फ़दवा होती है। तो उसी के नतीजे में ये भी एक प्रोग्राम हुआ है और ये स्कूल आपने देखा है और आप खुद इसके जो है देख करके और मजीद आप इसका इजहार कर सकते हैं। हमारी कोशिश ये है कि कौम के नौनिहालों को बेहतरीन इंसान बनाया जाए वो तालीम के मैदान में। वाहिद एक ही जरिया है हमारी कौम की तरक्की का, वो सिर्फ तालीम है, उसके सिवा हमारे पास और कुछ नहीं है। जी शुक्रिया। हाँ, माई सेल्फ आयशा अल्तफ सर, आई एम हेडमिस्टर ऑफ AET, हेड मिस्ट्रेस ऑफ AET हाई स्कूल, AET अज़ीज़िया एजुकेशनल ट्रस्ट सर, इट्स अ फुल फॉर्म मिस। ओके सर, वी हैव गुड मैनेजमेंट एंड स्टाफ फैसिलिटी ऑफ इन AET सर। हियर ऑल स्टाफ्स आर कंप्लीटेड देयर DEd एंड BEd सर। ओके, वी हैव गुड मैनेजमेंट ऑल्सो एंड वी आर गिविंग गुड एजुकेशन सिस्टम सर इन अफोर्डेबल प्राइस, बिकॉज सो मेनी आर पीपल कम फ्रॉम मिडिल क्लास फैमिली, सो वी आर गिविंग इन लो प्राइस सर। ओके, शी इज जानकी, शी इज असिस्टेंट हेड मिस्ट्रेस, शी असिस्ट मी वेरी लॉट सर। ओके, वर्क ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಇಲ್ಲಿ ಆಲ್ರೆಡಿ, ಈ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ನನಗೆ ತುಂಬಾ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ, ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇರುವ ಮಕ್ಕಳು ಎಲ್ಲರೂ ಮಿಡಲ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮಕ್ಕಳು, ಮತ್ತೆ ಈ ಹಜರತ್ ಆ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಒಳ್ಳೆ ಎಜುಕೇಶನ್ ಕೊಡೋದ್ರಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ಮುಂದೆ ಇದ್ದಾರೆ, ಮತ್ತೆ ಒಳ್ಳೆ ಸಪೋರ್ಟಿವ್ ಇದ್ದಾರೆ, ಮತ್ತೆ ಅದೇ ರೀತಿ ಯಾರಿಗೆ ರೀತಿ ಭೇದ ಭಾವ ಯಾವುದು ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ನೀಟಾಗಿ ಎಜುಕೇಶನ್ ಕೊಡೋದ್ರಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ತುಂಬಾ ಸಪೋರ್ಟಿವ್ ಇದೆ. ಆ ಸಪೋರ್ಟಿವ್ ಜೊತೆಗೆ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ಪ್ಯಾರೆಂಟ್ಸ್ ಕೂಡ ತುಂಬಾ ಸಪೋರ್ಟಿವ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಬೆಳೆಯೋದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ನಮ್ಮ ಹಜರತ್ ಜೊತೆಗೆ ನಮ್ಮ ಪ್ಯಾರೆಂಟ್ಸ್ ಕೂಡ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಇದೇ ರೀತಿ ಮುಂದುವರ್ಕೊಂಡೋದ್ರೆ ಇನ್ನೂ ಚೆನ್ನಾಗಿರುತ್ತೆ. ಈ ರೀತಿ ಸೈನ್ಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೋ ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಪ್ಯಾರೆಂಟ್ಸ್ಗಳು ಆಗಲಿ, ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಲಿ, ನೀವಾಗಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋರಿಗೆ ಇದ್ರ ಕಡೆಯಿಂದ ನಾವು ತುಂಬಾ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್, ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನ ಹೇಳ್ಕೊತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಇದು ಮೇನ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಸೈನ್ಸ್ ಮ್ಯಾಮ್ ಗೆ ಓವರ್ ಆಲ್ ಆಗಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ತೀವಿ ಸರ್. ಅವರು ಶಾಬಾಸ್ ಖಾನ್ ಅಂತ, ಅವ್ರು ತುಂಬಾ ಓವರ್ ಆಲ್ ಆಗಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ಬೇಕು ಅವ್ರಿಗೆ. ಅವ್ರ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಏನಂದ್ರೆ ಮೈಂಡ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ ನ ಮೈಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಮೆಥಡ್, ಆ ಮೆಥಡ್ ಇಂದ ಟಾಪಿಕ್ ಗಳಲ್ಲೇ ತಗೊಂಡು ಆಯ್ಕೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಈ ಟಾಪಿಕ್ ಗಳು ಮಕ್ಕಳಿಗೆಲ್ಲ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ತುಂಬಾ ಚೆನ್ನಾಗ್ತಾ ಇದೆ ಸರ್. ನಾವು ಆಕ್ಚುಲಿ ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ ಸೈನ್ಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೋ ಅಂತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಿದ್ದು ಮಾಡೆಲ್ ಗಳ ಪ್ರಕಾರ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೋ, ಈ ವರ್ಷ ಅದರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಮಾಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಮತ್ತೆ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಆಗ್ಲಿ ಆತರ ಸೈನ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಬಂದ ಇಷ್ಟು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಅಂತ ಸೈನ್ಸ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದೇ ಇರುತ್ತೆ ಸರ್. ಸೊ ಈ ಕಲರ್ಫುಲ್ ಆಗಿ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಅದರ ಭಾಗಗಳೇ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಪ್ರತಿಯೊಂದನ್ನು ಅವರ ಮೈಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳುತ್ತೆ. ಮಾಮೂಲಿ ನೀವು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಿ ಅಂದ್ರೆ ಮಾಡಲ್ಲ, ಈ ತರ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಅಟ್ರಾಕ್ಟಿವ್ ಆಗೂ ಇರುತ್ತೆ, ಅವ್ರ ಮೈಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಕಂಟೆಂಟ್ ಅನ್ನ ಮೈಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಮಾಡಿಸಿದೀವಿ. ಸೋಲಾರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಹೌದು ಸರ್, ಹೌದು ಸರ್, ಅದು ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಹೇಗಿತ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಸರ್, ಅದನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು ಸೈನ್ಸ್ ಇಂದಾನೆ ತಗೊಂಡಿರೋದು. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ನೀವು ನೋಡಬಹುದು 6th-7th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಇಂದಾನು ನಮಗೆ ಸೈನ್ಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಅದರಲ್ಲಿ ಸೋಲಾರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂತ ಬರುತ್ತೆ. ಹಾಗೆ ಇವನ್ ಪ್ಲಾಂಟ್ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಹೇಳಬೇಕಾದ್ರು, ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಬೇಕಾದ್ರು ಏನಿದೆ, ನಾವು ಸನ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಬೇಕು, ಹೀಟ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಬೇಕು. ಮೇನ್ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸನ್ ಬಗ್ಗೆನೂ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು, ಹಾಗೆ ನಮ್ಮ ಅರ್ತ್ ಬಗ್ಗೆನೂ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. ಅರ್ಥ ಅಲ್ಲಿ ಏನಿದೆ, ಯಾಕೆ ನಾವು ಅರ್ಥ ಅಲ್ಲಿ ಇದೀವಿ, ನಾವು ಮಾರ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ ಬೇರೆ ಪ್ಲಾನೆಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ, ಯಾಕೆ ಅರ್ಥ ಅಲ್ಲಿ ಇದೀವಿ, ಹೇಗೆ ಅದರಿಂದ ಇದು ಹೇಗೆ ನಾವು ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಇದೆ ಅದನ್ನು ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕು. ಹಾಗೆ ನಮ್ದು ಒಂದು ಗ್ಯಾಲಕ್ಸಿ ಬಂದು ಮಿಲ್ಕಿ ವೇ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಹಾಲು ಹಾದಿ ಅಂತ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಅದು ಕೂಡ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ನಾಲೆಡ್ಜ್ ಗೊತ್ತಿರಲಿ. ಮಾಮೂಲಿ ನಾವು ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಅವ್ರಿಗೆ ಯಾವ್ದೋ ಒಂದು ನೀವು ಸೋಲಾರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಲ್ಲಿ ನೇಮ್ ಮೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿ ಅಂದ್ರೆ ಏನೋ ಒಂದು ಬೈಹಾರ್ಟ್ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಅವ್ರಿಗೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗ ಅದು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಇದನ್ನ ಮಾಡಿ ನಾವು ಅಟ್ರಾಕ್ಟಿವ್ ಆಗಿ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಮೈಂಡ್ ಗೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅದು ನೆನಪಿರುತ್ತೆ. ಎಕ್ಸಾಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಬೈಹಾರ್ಟ್ ಮಾಡೋದ್ ಬೇಡ, ಓನ್ ಆಗಿ ಅವ್ರು ಬರಬಹುದು. ನೀವು ಆ ಹುಡುಗಿ ನೋಡಿ, ನಮ್ಮ ವರ್ಕ್ ಏನಿದೆ ನೀವು ಮಕ್ಕಳ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲನೇಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ನೀವು ನೋಡಬಹುದು, ಹೇಗೆ ಅವ್ರು ಈಸಿಯಾಗಿ ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದಾರೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದಾರೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅವ್ರ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಏನಾಗಿದೆ ಅದ ಅರ್ಥ ಆಗಿದೆ ಸರ್. ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೊಂದು ಏನಂದ್ರೆ, ನಾವಿಲ್ಲಿ ಬರೀ ಮಾಮೂಲಿ ಎಜುಕೇಶನ್ ಮಾತ್ರ, ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ದೀನಿಯತ್ ಕೂಡ ನಾವು ದೀನಿಯತ್ಗೆ ತಾಲೀಮ್ ಬಿ ಹಮೇ ದೇರಿ ಸರ್. ದೀನಿಯತ್ ತಾಲೀಮ್ ಇದೆ, ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಎಲ್ಲ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ಗಂಡ್ ಮಕ್ಳು ಏನಿದಾರೆ, ಬಾಯ್ಸ್ ಏನಿದಾರೆ, ಅವರಿಗೆ ಜಮಾತ್ ಅಲ್ಲಿ ನಾವು ನಮಾಜ್ ಮಾಡಕ್ಕೆನೂ ನಾವು ಟೈಮ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದೀವಿ. ಹಾಗೆ ಗರ್ಲ್ಸ್ ಗೆ ಸಪರೇಟ್ ಅವರಿಗೆ ನಮಾಜ್ ಕೂಡ ಇದೆ. ಇವನ್ ಯಾವುದೇ ರೀತಿ ನೀವು ನೋಡಬಹುದು, ರೂಮ್ಸ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ವಾಶ್ರೂಮ್ ಇರ್ಬೋದು, ಅದ್ರ ಫೆಸಿಲಿಟಿನೂ ತುಂಬಾ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ.